वीडियो बनाओ। देखो दोस्तों, इसमें ये आवाज़ इस चीज़ की आ रही थी। ये देखो, ये बेरिंग कितना बाहर है। ये बाहर क्यों है? ये डिस्टेंस बड़ी होने की वजह से। ये बड़ी होने की वजह से क्या है, इसमें बेरिंग अच्छे से पूरा नहीं बैठ पाता है, जिससे आवाज़ आती है। इसको देखो ठीक करते हैं और आपको दिखाते हैं। देखिए दोस्तों, अब बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। ब्रेक लगा ब्रेक लगा, नहीं आ रही आवाज़। देखो दोस्तों, इसकी प्रॉब्लम